वो भाई गाड़ी सुन नहीं है। तेरा पानी निकाल दिया, नहा ले। वो भाई ये नहाने के लिए पानी गर्म करती है मम्मी हाँ ने। मम्मी नहा रही हूँ। अच्छा, नहाने जा रही है अब ये। भाई नहा रही है। ओ भाई गाने गा रही है। तो ये क्या हो रहा है? वो ऐसा क्यों? वो अंदर आवाज बढ़ जा रही है, ऐसा क्यों? तो ये जादू है क्या? भाई अंदर इतनी आवाज बढ़िया क्यों आ रही है बाथरूम के अंदर? ये चकरा गई।